नमस्कार दोस्तों, और नए फ्रेश वीडियो के साथ आपसे स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल रिंगटोन फर्स्टपोस्ट में। दोस्तों, अगर आप फोन में यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन लगाना पसंद करते हो और आप फोन में जो भी रिंगटोन लगाओगे वो किसी और के फोन में वो रिंगटोन सेट ना हो, ये चाहती हो, मैं आप सभी को इस वीडियो में एक ऐसे ही रिंगटोन एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। और उस रिंगटोन एप्लीकेशन में आपको नया यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन्स मिलेंगे। और यकीन मानिए, जब आप उन रिंगटोन को फ़ोन में सेट कर लोगे और आपके फ़ोन में आपके दोस्त, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड कोई भी कॉल करेंगे और आपके फ़ोन में वो रिंगटोन बजेगा और आपके फ़ोन के रिंगटोन को आपके दोस्त या फिर कोई भी सुनेंगे, वो ज़रूर से चौंक जाएंगे और आपसे ज़रूर ये पूछेंगे, आपने ये रिंगटोन कहाँ से लाया, चल हमें बता। अगर आपको जानना है वो कौन सा रिंगटोन एप्लीकेशन है, कैसे रिंगटोन को डाउनलोड करना है और कैसे रिंगटोन को फ़ोन में सेट करना है उस एप्लीकेशन से, इसके लिए ज़रूर वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए ताकि आपको सारी बातें समझ में आए। चलिए हम फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो को लाइक कर दीजिए। और जिन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे देखिए लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब बटन को दबा के ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और साइड में देखिए एक छोटा सा घंटी आइकॉन है, घंटी आइकॉन को दबा के इसे ऑल पे ज़रूर से सेट कर दीजिए। फिर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट कीजिए, फ़ोन रिंगटोन्स। दोस्तों, यहाँ पर ये छोटा सा कमेंट ज़रूर से लिखकर सेंड कर देना। दोस्तों, फ़ोन में कमाल की यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन सेट करने के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और एप्लीकेशन लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया, वहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना। और आप मेरे लिंक से एप्लीकेशन को डाउनलोड करना ताकि आप सही एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सको और आपको ये सेम इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर देखिए ये सभी लेटेस्ट रिंगटोन्स हैं और नीचे देखिए डिफरेंट ऑप्शंस हैं। तो यहाँ पर ये नंबर 4 ऑप्शन के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए पॉपुलर सर्च में रिंगटोन, लव टोन, डीजे और यहाँ पर देखिए आईफोन, बॉलीवुड, डिफरेंट कैटेगरी से यहाँ पर रिंगटोन मिलेंगे। और नीचे देखिए और भी बहुत सारे कैटेगरी यहाँ पर मैसेज टोन, साउंड इफेक्ट, रॉक। तो यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट कीजिए। कैटेगरी सिलेक्ट करने के बाद उस कैटेगरी के अंदर आपको बहुत सारे रिंगटोन मिलेंगे। देखिए बहुत सारे पॉपुलर रिंगटोन्स हैं। जो भी रिंगटोन आप प्ले करके सुनना चाहते हो बस यहाँ पर क्लिक कीजिए और आप रिंगटोन को प्ले करके सुन सकते हो। और मैं आपको यहाँ पर किसी भी कैटेगरी से कोई भी रिंगटोन प्ले करके नहीं सुना सकता, चैनल पे कॉपीराइट इशू हो सकता है। तो जो भी रिंगटोन आपको पसंद हो बस यहाँ पर रिंगटोन के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर यह फाइल आइकॉन के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हो। और इसे फ़ोन रिंगटोन में सेट करने के लिए सेट रिंगटोन के ऊपर क्लिक कीजिए और ये आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट हो जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर इसे अलार्म, किसी स्पेसिफिक कॉन्टैक्ट में सेट कर सकती हो, नोटिफिकेशन में ये रिंगटोन सेट कर सकती हो। उसके अलावा दोस्तों, ये एप्लीकेशन के अंदर आपको रिंगटोन क्रिएट करने का भी ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर रिंगटोन मेकर के ऊपर क्लिक कीजिए और आपके फ़ोन में जो भी सॉन्ग्स हैं उन्हें यहाँ पर आप क्रॉप करके रिंगटोन क्रिएट कर सकती हो। मैं आशा करता हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को नीचे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।